व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सब लोग। तो आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। तो आपको मैं दिखाने वाला अपना गैरेज, और ये है मेरा गैरेज। देखिए, यहाँ पर लोग इंतजार कर रहे हैं कब गाड़ियाँ चलाएं, इसका उद्घाटन होगा। I hate this cars. I'm eating. बाहर में जाए लोग का ईटिंग। ये पुरानी टैक्सी है, पता नहीं कहाँ से आ गई। तो फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा? तो कुछ गाड़ियाँ इनमें से गायब थी, वो सब मेरी फेवरेट गाड़ियाँ, वो आपको मैं अब भी दिखाता हूँ। आपको दिख रही है? दिख रहा है? कुछ दिख रहा है? दिख रहा है? दिख रहा है? ये आपके सामने माय फेवरेट कार में नंबर 1। हालांकि ये सारी और ये भी देखिए, ये भी देखिए, ये भी देखिए, ये भी देखिए, और कुछ देखना है, और कुछ देखना है, दिखाता हूँ।